दोस्तों, आपका हमारे फिर से नए व्लॉग विनीत वत्स व्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। आशा करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। देख सकते हैं सोनीपत में गर्मी से राहत मिलती हुई और सोनीपत में झमाझम बारिश, लगातार बारिश हो रही है सोनीपत में। फिर मैं आप लोगों को मुरथल की दिखा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं कि मुरथल चौक है और ये आप देख सकते हैं। गाइस, आप लोगों को बताना चाहूँगा, आज सोनीपत में काफ़ी तेज़ बारिश देखने को मिली और लगातार 3 दिनों से सोनीपत में बहुत तेज़ बारिश देखने को मिल रही है। और आज मैं करनाल कंपनी के कार्य से गया हुआ था, वहाँ पर भी काफ़ी तेज़ बारिश हुई और सोनीपत भी काफ़ी तेज़ बारिश हुई। ये आप देख सकते हैं सोनीपत का नज़ारा मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये तस्वीर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, मुरथल रोड की ये तस्वीर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। बिल्कुल ये हरा भरा एरिया है, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा आप लोगों को दिखा रहा हूँ। और बारिश इस समय बहुत तेज़ आई हुई है सोनीपत में, आप देख सकते हैं। तो गाइस, आप लोगों को बताना चाहूँगा, सोनीपत में आज इतनी तेज़ बारिश आई हुई थी, पूरा शहर ये आप देख सकते हैं किस तरह से डूब गया था और पूरे वाहन भी डूब गए हमारे यहाँ पर सोनीपत में। ये आप लोग तस्वीर में देख पाओगे। तो हमारा काफ़िला आगे की तरफ बढ़ रहा है, अभी हम वापस अपने घर की तरफ जा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा मौसम बना हुआ है।